नमस्ते, कंपनी 360 के YouTube चैनल में आपका स्वागत है। आज हम ट्रेडमार्क और कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट की एक केस स्टडी देखेंगे, जो है एशिया मैच कंपनी वर्सेस पी सिदंबरम। लेट अस स्टार्ट। इन अ सिग्निफिकेंट ऑर्डर, मद्रास हाई कोर्ट हैज गिवन क्लैरिटी अबाउट द इंटरप्रिटेशन ऑफ द फ्रेज कोर्ट एक्चुअली एंड वॉलंटरी रिसाइड्स और कैरीज ऑन बिजनेस और पर्सनली वर्क्स फॉर गेन इन सेक्शन 134 सबसेक्शन 2 ऑफ ट्रेडमार्क्स एक्ट एंड सेक्शन 62 सबसेक्शन 2 ऑफ द कॉपीराइट एक्ट, which determines territorial jurisdiction of the courts concerned. Even though the plaintiff has no impediments to invoke a court's jurisdiction in such infringement suits, quite contrary to the placement of plaintiff in normal civil suits, the said liberty comes with a caveat. Quote, if suit is filed only based on the situs of the branch office, such a suit can be maintained only if the plaintiff is able to show that at least a part of the cause of action has arisen within the place where the branch office is situated. If suits are allowed to be filed only based on the branch office and nothing more, it will lead to mischievous consequences, the court recorded in the order. चलिए अब हम इस केस के कुछ फैक्ट्स देखते हैं। प्लेंट एलेज करती है कि दिसंबर 2019 में रिस्पोंडेंट को पता चला कि एप्लीकेंट एक प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर और डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, जिसके ऊपर रिस्पोंडेंट की लेबल का रजिस्टर्ड ट्रेडमार्क और कॉपीराइट है, और इसका डिस्ट्रीब्यूशन मेनली कर्नाटका में हो रहा था। डिफेंडेंट की बिजनेस करने की प्रमुख जगह सिवाकासी है और वही एप्लीकेंट की गुड़ियातम है। द रिस्पोंडेंट फाइल्ड अ सूट बिफोर हाई कोर्ट कंटेंडिंग दैट द प्रेजेंस ऑफ अ ब्रांच ऑफिस एट चेन्नई विल कॉन्फर द कोर्ट विद रिक्वायर्ड ज्यूरिसडिक्शन टू ट्राई द केस अंडर सेक्शन 134 सबसेक्शन 2 ऑफ द ट्रेडमार्क्स एक्ट एंड सेक्शन 62 सबसेक्शन 2 ऑफ द कॉपीराइट एक्ट। अब हम इस केस के कुछ आर्ग्यूमेंट्स देखते हैं। एप्लीकेंट काउंसिल ने इंडियन परफॉर्मेंस राइट सोसाइटी वर्सेज संजय दालिया की केस के ऊपर सुप्रीम कोर्ट के निर्णय के ऊपर रिलाय किया, जहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने ये होल्ड किया था, कोर्ट, the provisions of section 62 of the copyright act and section 134 of the trademarks act never intended to operate in the field where the plaintiff is having its principal place of business at a particular place and the cause of action has also arisen at that place so as to enable it to file a suit at a distant place where its subordinate office is situated though at such place no cause of action has arisen. Respondent counsel ne court ka attention Hindustan Unilever versus Andhra Detergents की केस में मद्रास हाई कोर्ट की जजमेंट के ऊपर केंद्रित किया और इस निर्णय के हिसाब से एक ब्रांच ऑफिस भी कॉज ऑफ एक्शन हो सकता है। चलिए अब हम कोर्ट की फाइंडिंग्स देखते हैं। मद्रास हाई कोर्ट took into account the primary consideration of the apex court in Dalia, which was even upheld in the latest judgment of Madras High Court in Hindustan Unilever Limited Ponds House versus S Shanti. यह प्लांट प्लेंटिव को रिटर्न कर दिया गया था, ये स्टेट करते हुए कि टेरिटोरियल ज्यूरिसडिक्शन यहाँ पर लागू नहीं पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पर कॉज ऑफ एक्शन ऐसी जगह पर नहीं हुआ है जहाँ पर ब्रांच ऑफिस सिचुएटेड हो। इस केस के जज जस्टिस आनंद वेंकटेश ने कोर्ट के ऑर्डर में ये कहा, कोर्ट, द ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट वॉज एक्सट्रीमली कंसर्न दैट सेक्शन 134 सबसेक्शन 2 ऑफ द ट्रेडमार्क्स एक्ट एंड सेक्शन 62 सबसेक्शन 2 ऑफ द कॉपीराइट एक्ट may be misused by big corporations having branch offices at every nook and corner of the country. And if they are allowed to institute a suit only based on the location of a branch, it is always possible for them to drive small-time players to a far-flung place. Even though I have differed with findings of the learned single judge in Hindustan Unilever case, there is no need for referring the issue to a division bench since the judgment of the Honorable Supreme Court in Sanjay Dalia case was taken note of by the later division bench in Shanti case and the law was reiterated and made clear that situs of the branch office per se will not confer territorial jurisdiction. The court concluded in its observation on jurisdiction based on the situs of a branch office. It was eventually observed that the branch office was not substantially functional and that the cause of action, not even partly, arose at Chennai. Hence the application was allowed and the court held that the commercial division did not have territorial jurisdiction to proceed further with the present suit. इसीलिए रिस्पोंडेंट को प्रेजेंट ऑर्डर की डेट से 4 हफ्तों तक एप्लीकेंट को 50,000 रुपये पे करने होंगे। कंक्लूड करते हुए हम ये कह सकते हैं कि आईपीआर के मैटर्स में ये ऑब्जर्व किया जा सकता है कि ज्यूरिसडिक्शन का इशू उतना ही इंपॉर्टेंट होता है जितने कि एक केस का इशू होता है। फर्दरमोर ज्यूरिसडिक्शन इज समथिंग विच वेन नॉट फॉलोड कैन बी टेकन इन अ वेरी नेगेटिव लाइट एंड कैन ऑल्सो अफेक्ट द होल केस एज सच एंड एज वी सॉ इन द प्रेजेंट केस कैन इवन अट्रैक्ट पेनल्टीज इन एडिशन टू द फाइनल आउटकम नो मैटर वॉट दैट मे बी। तो इसी के साथ ये वीडियो समाप्त होता है। अगर आपको इस विषय के बारे में और जानकारी चाहिए तो आप हमसे यहाँ दिए गए ईमेल और फोन नंबर से जुड़ सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए मेरी और कंपनी 360 की ओर से धन्यवाद।